हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल मेडिसिन गुरु में। आज हम जिस प्रोडक्ट के बारे में आपको बताने वाले हैं उस प्रोडक्ट का नाम है डाबर की हनी टच सिरप। डाबर की हनी टच सिरप जो है यह सर्दी, खांसी, गले में खराश और उससे लगती संबंधित बीमारियों में यूज की जाती है। यह एक क्लिनिकली प्रूवन फार्मूला है, क्लिनिकली टेस्टेड फॉर द फास्ट रिलीफ फ्रॉम द कफ एंड सोर थ्रोट एंड कोल्ड की शिकायतों में। तो जानते हैं इसके अंदर कौन से वो हर्ब्स है जो इसको इतना बेहतर बना देते। तो डाबर हनी टच सिरप जो है वो डाबर की प्रोडक्ट है, 100 इयर्स पुरानी आयुर्वेदिक कंपनी है जिसके अंदर बहुत सारी और भी फॉर्मुलेशंस है। तो यह कफ, कोल्ड, थ्रोट इरिटेशन और थ्रोट इन्फेक्शन में यूज़ की जाती है। इसके अंदर है तुलसी, हनी, मुलेठी, सुंठी, बनस्पा, यष्टि मधु, पीपली और पुदीना जैसे आयुर्वेदिक हर्ब्स इसके अंदर है। तो तुलसी जो है वो एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरल, एंटी इन्फेक्टिव और एंटी टस्यूज उसकी प्रॉपर्टीज़ है। तुलसी यह है वो गले में खराश, उस तरह से कफ, अस्थमा, दमा, इस तरह की जितनी भी सांस संबंधी तकलीफ है उसमें यूज़ की जाती है। तो यह इसके अंदर है। उसके साथ साथ मुलेठी जो है वो सोर थ्रोट में काफ़ी लाभकारक और काफ़ी फायदेमंद आयुर्वेदिक हर्ब है। इसके साथ साथ है सुंठी, जो जिंजर होता है उसका ही ड्राई फॉर्म जो है वह है सुंठी। तो जिंजर जो है वो एंटीटसिव, इसके साथ साथ उसमें डाइजेशन को इम्प्रूव करने की भी प्रॉपर्टीज़ होती है। तो जिंजर जो है यह कफ को रिमूव करता है और कफ को दूर करता है। तो जिंजर की यह प्रॉपर्टीज़ है। उसके साथ साथ है बनस्पा। तो बनस्पा जो है यह एक्सपेक्टोरेंट है विच रिमूव्स द कफ फ्रॉम द स्प्यूटम। तो वो गले में जो स्प्यूटम बनता है उसमें से कफ को रिमूव करने का काम जो है वह यह बनस्पा करता है। उसके साथ साथ है यष्टि मधु, पीपली और पुदीना। यह भी जो है यह अपर रेस्पिरेटरी, थ्रोट इन्फेक्शन, कफ एंड कोल्ड के जितनी भी समस्याएं है, प्रॉब्लम्स है, उसको दूर करने का काम यह करता है। 100 ml की बॉटल है, 85 रुपीज़ की MRP है। जो बड़ों की लेने की जो डोसेज है, मात्रा है, वो है 10 ml दिन में 3 से 4 बार। और बच्चों में यह जो लेने की मात्रा है वो है 5 ml दिन में 3 से 4 बार। इसके साथ साथ आपको कुछ परहेज़ भी रखना है, जैसे तला हुआ, तीखी चीज़ें, ठंडी चीज़ें, चॉकलेट, आइसक्रीम, कोल्ड ड्रिंक्स, इस तरह की चीज़ों का सेवन आपको सर्दी, खांसी, गले में खराश, इन सब बीमारियों में नहीं लेना है। इसके साथ साथ आप घर में भी यही चीज़ें, यही फार्मूला जो है वो आप अपना के घर में भी ये कर सकते हैं। गर्म दूध में हल्दी, तुलसी, अदरक, सूंठ और दालचीनी और मुलेठी, यष्टि मधु का काढ़ा बना के भी आप पी सकते हैं। तो वह भी जो है यह कफ और गले के संबंधित अन्य समस्याओं में बहुत ही लाभकारक है। तो दोस्तों, अगर आपको हमारी ये इन्फॉर्मेशनल वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और आपके दोस्तों और परिवारजनों में इसको शेयर कीजिए। और हाँ दोस्तों, अगर हमारा ये वीडियो आपको पसंद आए और आप ऐसे ही वीडियो देखने चाहते हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि हमारी जितनी भी लेटेस्ट वीडियो है वो आपकी मोबाइल स्क्रीन की नोटिफिकेशन पे देखने को मिले। धन्यवाद।